ये देखिए, आज मैं पढ़ूंगा हनुमान चालीसा। देखिए, श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधारि, वरुण रघुवर विमल जसु जो दायक फलचारि। बुद्धिहीन तनु जानिके सुमिरौ पवन कुमार, बल बुद्धि विद्या सहित देव मोहि करै तुम्हें स्वीकार। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस तिहुँ लोक उजागर। रामदूत अतुलित बलिधाम, अंजनी पुत्र पवन सुत नामय। महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संग। कंचन बरन विराज सुबेसा, कानन कुंडल कुंचित केसा। हाथ वृक्ष और त्वचा विराजय, कांधे मूंज जनेऊ। शंकर सुमन केसरी नंदन, तेज प्रताप महाजगवंदन। विद्यावान गुणी अति चातुर, राम काज करिबेको। प्रभु चरित्र सुनिबेको रसिया, राम लखन सीता मन बसिया। सूक्ष्म रूप धरि सिंह दिखावा, विकट रूप धरि लंक जय। भीम रूप धरि असुर सहारे, रामचंद्र के काज सवारे। लाए संजीवन लखन जियाई, श्री रघुवीर हर्षि रघुपति कीन्ही बहुत बड़ाई। तुम हम प्रिय भरत संभाई, सहस बदन तुमरो यश गाई। अस कहि श्रीपति कंठ लगावै, संकादिक ब्रह्मादि मुनीसा। नारद सारद सहित यम कुबेर दिखपाल जहाते, कवि गोविंद कहि सके कहाते। तुम उपकार सुग्रीव हरि कीन्हा, राम मिलाए राजपद दीन। तुमरे मंत्र विभीषण मानै, लंकेश भय सब जग जानै। जो सहस्त्र योजन पर भानु, लीलो लाहि मधुर फलित। प्रभु मुद्रिका मेलि मुखाहि, जल्दी लांघ गए अजरच नाही। दुर्गम काज जगत के जेते, सुगम अनुग्रह तुमरे तेते। राम दुआरे तुम रखवारे, होत न आज्ञा बिनु पैसारे। सब सुख रही तुम्हारी शरण, तुम रक्षक काहू को डरना। आपन तेज समारो आपै, तीनों लोक हांकते। भूत पिशाच निकट नहीं आवै, महावीर जब नाम सुनावै। नासे रोग हरै सब जप निरंतर हनुमत बीरा। संकट ते हनुमान छुड़ावै, मन क्रम वचन ध्यान जो लावै। सब पर राम तपस्वी जा, राजा तिनके काज सकल तुम साथ। और मनोरथ जो कोई लावै, सोई अमित जीवन फल पावै। चारों जुग प्रताप तुम्हारा, है प्रसिद्ध जगत उजियारा। साधु संत के तुम रखवारे, असुर निकंदन राम दुआरे। अष्ट सिद्धि नवनिधि के दाता, असवर दीन जानकी माता। राम रसायन तुम्हरे पासा, सदा रहो रघुपति के दासा। तुम्हरे भजन राम को पावै, जन्म जन्म के दुख बिसरावै। अंत काल रघुवर पुर जाई, जहाँ जन्म हरि भक्त कहा। और देवता चित्तन धरई, हनुमत से सर्व सुख करई। संकट ते कटे मिटे सब पीरा, जय सुमिरौ हनुमत बलबीरा। जय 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 हनुमान गोसाई, कृपा करो गुरुदेव की। जो सत बार पाठ कर कोई, छूटे बंदी महासुख होई। जो यह पढ़े हनुमान चालीसा, हो सिद्धि साखी गो। तुलसीदास सदा हरिचेरा, कीजय नाथ हृदय में डेरा। पवन संकट हरण मंगल मूर्ति रूप, राम लखन सीता सहित हृदय में सब सुरभूप। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।